जी तो दोस्तों देखें, अब हम ये चाबी स्विच बंद करेंगे, ये हमारे इशारे बंद हो जाएंगे। ये देखें दोस्तों, अब चाबी स्विच ऑन करेंगे, हमारा इशारा ऑन हो जाएंगे दोनों, और इशारा लगाएंगे तो हमारा इशारा भी ऑन होगा। ये देखें दोस्तों, और दूसरी साइड का इशारा लगाएंगे तो हमारे दूसरी साइड का भी इशारा चलना शुरू हो जाएगा। ये हमने एलईडी इसमें लगाई है और बहुत ही ज़बरदस्त इशारे हो गए हैं। ये देखें, ब्रेक के साथ भी जो हमने एलईडी लाइट लगाई थी, ब्रेक के अंदर, ब्रेक लाइट के अंदर जो हमने एलईडी लगाई थी, वो चीज़ है। ये देखें दोस्तों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, आप खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक है दोस्तों, हम इशारे के अंदर एक एलईडी लाइट लगाएंगे और उसको जिस तरह ही चाबी स्विच ऑन करेंगे उसके साथ जो इशारे हैं वो ऑन हो जाएंगे, और आज हम इशारे बनाएंगे जो एलईडी वाले होंगे। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी, इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। दोस्तों ये हमारे पास एक इशारा है, हमने इसको पहले से ही खोल के रखा हुआ है। तो दोस्तों ये एलईडी लाइट हम इसके अंदर लगाएंगे। इशारा अगर आप चाहें तो एलईडी इशारा बन जाएगा, अगर आप चाहें तो जैसे ही चाबी स्विच ऑन करें पीछे वाले दोनों जो इशारे हैं वो खुद ब खुद ही ऑन हो जाएंगे। दोस्तों आज हम इस वीडियो में ये सीखेंगे। एलईडी हमारे पास, इसके पीछे एक डबल टैप लगी हुई है। ये डबल टैप उतार के हम दोस्तों इसको इशारे के इस कवर के अंदर ही लगा लेंगे। तो इस तरह दोस्तों ये देखें, ये लाइट है इशारे के अंदर पक्की हो गई है। तो उसके बाद दोस्तों ये हमारे पास एक लाल रंग की तार है और एक सफ़ेद रंग की है। जो सफ़ेद रंग है ये अर्थ है हमारे पास। ये तो दोस्तों ये देखें, ये अब हमारे पास ये इशारे का कवर है, इसके साथ ही हम इस तरह लगाएंगे इसको। ये तारे बाहर कर लेंगे, इस तरह बाहर करके दोस्तों इसके साथ ही हमने इस तरह पक्का कर लेना है, और साथ में हमने इसको अर्थ लगा लेना है इस तरह। ये देखें दोस्तों, ये हमारा अर्थ इधर पक्का हो जाएगा, बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। तो इसके ऊपर हम टैप कर लेंगे, टैप लगा के बिल्कुल फिक्स कर लेंगे। ये देखें दोस्तों, हम टैप लगा के आपको दिखाते हैं। तो ये अर्थ को टैप कर लिया, ये हमारे पास करंट है हमारे एक तार, तो ये हम इशारे की बाहर निकाल लेंगे इस तरह, यहाँ से डाल के ये बाहर निकाल लेंगे। तो दोस्तों ये हमारे पास एक स्क्रू है, इधर एक स्क्रू लगा देंगे, इसको ये बिल्कुल टाइट कर लेंगे। ये इशारे को टाइट करने के बाद स्क्रू को टाइट कर लेंगे बिल्कुल, ये हमारा इशारा फिक्स हो जाएगा बिल्कुल ही। तो उसके बाद दोस्तों इशारे को हम इसके अंदर फिट कर लेंगे इस तरह। ये देखें दोस्तों, ये हमारा इशारा फिट हो गया, बिल्कुल हमारा ये इशारा फिट हो गया। अब इसको हम इधर स्क्रू लगा लेंगे, एक स्क्रू लगा के इशारे को टाइट कर लेंगे। ये हमारे पास ही इसका स्क्रू है, इस सुराख के अंदर हम इसको स्क्रू लगा लेंगे। स्क्रू लगा के हम इसको टाइट कर लेंगे इशारे को भी। तो ये इशारा हमारा ये टाइट हो गया। ये देखें दोस्तों, अब हम इसको चला के देखेंगे। तो दोस्तों ये हमारा इशारा चलना शुरू हो गया है, और जैसे ही इशारा बंद करेंगे ये हमारी एलईडी लाइट जो है ऑन रहेगी। तो दोस्तों ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। दूसरा इशारा भी हम इस तरह ही बनाएंगे, और बाद में हम आपको फिट करके दिखाएंगे कि ये किस तरह फिटिंग करेंगे। हम मोटरसाइकिल के साथ लगा के आपको दिखाएंगे। तो जाते हैं मोटरसाइकिल की तरफ। तो दोस्तों ये देखिए जी, अब हम ये जो इशारे हैं इनमें एलईडी लाइट लगाई थी हमने, ये हम आपको फ़िट करके बताएंगे किस तरह फ़िट करते हैं, और इसके कनेक्शन लगाकर आपको बताएंगे किस तरह कनेक्शन करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
ये देखें जी, ये सबसे पहले ये एक इसकी पतरी है और इसकी पतरी के साथ हम लगाएंगे 12 नंबर का काबला। ठीक है दोस्तों, ये देखिए, ये काबला लगा कर इसमें इसको फिट करेंगे। इस सुराख में हम लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, ये देखें जी, ये सुराख में लग गया। तो दोस्तों देखें जी, ये काबला टाइट करेंगे हम 12 नंबर टी के साथ इसको टाइट करना है। ये टाइट हो गया 12 नंबर टी के साथ। अब हम इसका दूसरा काबला लगाएंगे, दूसरी तरफ जो काबला होता है वो लगाएंगे। ये देखें जी, इधर सुराख होता है, ये इस तरफ ये सुराख होता है, इस सुराख में काबला लगता है और इस सुराख में पतरी की जो लाक होता है वो लगता है। ये वाला जो लाक है ये इस सुराख में आता है और बड़े सुराख में ये जो बड़ा सुराख है, बड़े सुराख का इसमें लगता है इस तरह। ठीक है दोस्तों, आप इधर लगाएंगे काबला। बारह नंबर का काबला लगाकर इसको टाइट करेंगे। ये तो दोस्तों सबसे पहले हम ये LED लाइट जो है, जो इशारे हैं, सब की कनेक्शन कर लेंगे और एक ही साथ हमने अर्थ लगाना है इनका। दोस्तों ये जो तारे हैं हमारे पास, ये LED जो हमने इशारे के अंदर कनेक्शन किया हुआ था अर्थ का, ये वो तार है और दूसरे इशारे की तार है और अर्थ हमने एक ही जगह पे कर दिया है। अब हम इसके साथ लगा के अर्थ लगा लेंगे, बॉडी के साथ या ग्राउंड तार के साथ लगा लेंगे, क्लिप लगा के। तो दोस्तों इस तरह हमारा करंट जो है, अर्थ जो ज़ाया नहीं होगा, सही अच्छे से करंट आएगा। ये देखें, ये अब हमने ग्रीन तार के साथ अर्थ कर दिया है। तो अब ये हमारे पास दो तारें बची हुई हैं दोस्तों। ये दो तारें हैं हमारे पास, एक कलेजी रंग की है और एक नीले रंग की, दो तारें हैं। ये अब हमारे इशारे की तार आ गई है, हम ये इशारे के साथ लगा लेंगे, कनेक्शन कर लेंगे। अब हम इशारा ऑन करके देख लेंगे कि हमारा इशारा ऑन हुआ है कि नहीं। ये देखो दोस्तों, ये हमारा इशारा ऑन हो गया है। जी तो दोस्तों, जो हमने LED लाइटें लगाई थी, एक तार हमारे पास ये आ गई और एक ये तार है हमारे पास LED लाइट की, एक इस इशारे की, एक इस इशारे की। हम इन दोनों को इकट्ठा करके एक तार लगा लेंगे इनके साथ। तो दोस्तों ये जो एक काली रंग की तार ये थी हमारे पास और एक ये जो LED लाइट है हमारे पास, इन दोनों को एक तार के साथ हमने लगा के दोस्तों इसको हमने बैटरी की जो चाबी स्विच की जो काली तार आती है उसके साथ लगा लेंगे। तो दोस्तों अब हम इसको पहले इधर इशारे का कनेक्शन कर लेंगे। ये एक तार हमारे पास बच गई, इस साइड का इशारा जो है मल्टाई रंग की तार है हमारे पास। तो इसको हम कनेक्शन कर लेंगे दोस्तों। ऊपर इसकी हमने प्लास्टिक लगा देंगे इस तरह। तो अब हम इशारा ऑन करेंगे तो हमारा ये इशारा ऑन हो जाएगा। ये देखें दोस्तों, अभी हमारा इशारा ऑन हो गया है, इस साइड का भी इशारा हमारा ऑन हो गया है। तो उसके बाद दोस्तों अब हम ये जो LED लाइट लगाए थे इशारों में, हम इसकी ये एक तार जो है हम लेके जाएंगे नीचे साइड टापे में, उसके साथ हम कनेक्शन कर लेंगे। इसको ये मोटर गार्ड के नीचे से निकाल के हम नीचे लाएंगे और साइड वाला टापा जो है हमारे पास साइड पे हम ये खोल लेंगे। खोल के हमारे पास एक आई होती है, ये जो हमारे पास फ्लैशर है इशारों का, इसके साथ हमने अटैच कर लेनी है। काली तार इसमें भी आई होती है और दूसरी जो होती है हमारे पास ब्रेक स्विच जो होता है उसके साथ भी काली तार आई होती है इधर। ये देखें दोस्तों,
तो दोस्तों हम जल्दी से लगा देते हैं इस साइड में फ्लैशर की, इसमें काली तार में। ये नज़दीक भी होता है। ये हमारे पास काली तार आ गई दोस्तों, और फ्लैशर साथ में लगा लेंगे। ये देखें दोस्तों, अभी हम अपना चाबी स्विच ऑन करेंगे तो ये हमारी जो पीछे इशारों में LED लाइट लगी हुई थी, हमने जो LED लाइट लगाई थी वो ऑन हो जाएगी। ये देखें दोस्तों, अब हम इशारा ऑन करेंगे तो हमारा जो इशारा है वो इशारा भी चलेगा। ये देखें दोस्तों, अब हम दूसरी साइड वाला इशारा ऑन करेंगे। ये देखें दोस्तों, तो जैसे ही हम ये इशारा बंद करेंगे तो ये हमारी जो बैक लाइट है, ये इशारों के अंदर जो LED लाइटें लगी हुई हैं ये ऑन ही रहेंगी। तो जैसे ही चाबी स्विच बंद करेंगे हम तो ये लाइटें बंद हो जाएंगी। ये देखें, जैसे ही ऑन करेंगे ये ऑन हो जाएगी। उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। दोस्तों में शेयर करें। इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ वाले बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक कर दें ताकि नए आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। शुक्रिया दोस्तों।